ये लड़की दुनिया के सबसे सुंदर लड़कियों में से एक है। ये लड़की जब स्कूल जाती थी तो सभी लड़के इसे घेर लेते थे और सभी लड़के इसको पसंद करते थे और इसको जाने नहीं देते थे। लेकिन इस लड़की को ये सब पसंद नहीं था, इसीलिए ये लड़की जब भी घर से बाहर निकलती थी तो अपने चेहरे पर कई तरह की लेयर लगाकर जाती थी ताकि इसके चेहरे को कोई देख ना सके। लेकिन दोस्तों, आज हम देखेंगे कि इतनी सुंदर लड़की कौन है। दोस्तों, ये आखिरी लेयर है, लेकिन पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे देखो दोस्तों, कितनी सुंदर लड़की है।